إن الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه الذين هم نجوم الهدى وقادة التقى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا صدق الله العظيم میرے محترم بزرگو دوستو اللہ تبارک تعالیٰ کا اس پر احسان اور شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک کامل اور مکمل دین اور مذہب عطا فرمایا ہے جس کے کامل ہونے کی ذمہ داری بلکہ اعلان خود اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے پاک کلام میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے حجت الوداع کے موقع پر جب صحابہ کرام کی ایک بہت بڑی تعداد 124,000 تقریباً صحابہ ان کی موجودگی میں اعلان کر دیا تھا عرفات کے میدان میں کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج کے دن ہم نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا اور اس دین سے ہم تمہارے لیے راضی ہو گئے. تو لہٰذا ایک تو ہمارا دین کامل اور مکمل ہے، اللہ کی طرف سے اعلان ہے، اور دوسرا سب سے بڑی خصوصیت اس دین کی یہ ہے کہ اس کا ہر حکم، اس کے تمام احکامات یہ عدل اور انصاف پر مبنی ہے کہ ہر ایک کو انصاف دیا گیا ہے، ہر ایک کو اس کا درجہ بتا دیا گیا ہے. انصاف کسے کہتے ہیں؟ کہ جس کا جو مقام ہے اس مقام پر، اس درجے پر اس کو رکھا جائے، تو یہ انصاف ہے. اور اسی وجہ سے جمعہ کے خطبے میں حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے سے یہ دستور چلا آ رہا ہے کہ آخری خطبے کی جو آیت پڑھی جاتی ہے ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان، کہ اللہ تبارک تعالی عدل کا، انصاف کا اور احسان کرنے کا حکم دیتے ہیں. تو جو اللہ بندوں کو حکم دے رہے ہیں عدل کا اور انصاف کا، تو ان کے اپنے احکامات میں کتنا عدل اور کتنا انصاف ہوگا اس کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ اسلام کا تعارف ایک کلمے میں کرا دو، اگر کسی سے پوچھا جائے کہ اسلام کو سمجھاؤ ایک ورڈ میں، ایک کلمے میں، تو وہ ہو سکتا ہے عدل اور انصاف. کہ یہ اسلام نام ہی ہے عدل کا اور انصاف کا، کہ اللہ کے ساتھ عدل یہ ہے کہ اس کی عبادت کی جائے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے. والدین کے ساتھ عدل اور انصاف یہ ہے کہ ان کے حقوق ادا کیے جائیں. اسی طرح میاں بیوی، رشتہ دار، آپس میں جہاں جہاں ہم رہتے ہیں ہر جگہ پر عدل اور انصاف کرنے کا ہمیں حکم ہے، یعنی ہر ایک کے حق کو پورا پورا ادا کر دینا. تو اسلام کی بنیاد عدل پر ہے، انصاف پر ہے. تیسری بات یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالی نے ہمیں جو دین عطا فرمایا ہے یہ صرف عبادات کا نام نہیں ہے، یہ صرف رسم و رواج کا نام نہیں ہے، بلکہ یہ پوری زندگی گزارنے کا طریقہ ہے. چاہے وہ عبادات ہو، چاہے وہ معاملات یعنی لین دین ہو، چاہے وہ معاشرت یا پرسنل لاز جس کے اندر نکاح، طلاق، وراثت اور اس طرح کے تمام امور آتے ہیں، ان سب میں اسلام ہماری رہبری کرتا ہے. چنانچہ آج جو ہے ہم اسی پر بات کریں گے. گزشتہ ہمارے یہاں پر اس پر بات ہوئی تھی کہ مسلم پرسنل لا کیا ہے، اس کی بنیادیں کس پر ہے، آیا وہ تبدیل کرنے کے قابل ہے یا نہیں ہے. اسی طرح یونیفارم سول کوڈ یعنی UCC جس کے بارے میں بہت اس وقت چرچا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے، اس کے اوپر بات کی تھی. البتہ آج جو ہے ہم اس پر بات کریں گے، چونکہ میڈیا میں اس کے سلسلے میں بہت شور ہے اور بہت ڈیبیٹ چل رہی ہے اور باقاعدہ اکسایا جا رہا ہے اور اس بات کو بتانے کی کوشش ہو رہی ہے کہ دیکھیے UCC کا لانا کتنا ضروری ہے، اس لیے تاکہ مسلمان عورتوں کو یا مسلمان مردوں کو یا مسلمان سماج کو انصاف مل سکے،
जस्टिस मिल सके, इस वजह से यूसीसी लाना जरूरी है। हालांकि बहुत बड़ा मसला है कि यूसीसी अगर लाना है तो उसमें क्या चीजें होंगी क्या नहीं होंगी, उसका ड्राफ्ट अभी तक तैयार नहीं है। और जो है जिस मुल्क को अल्लाह तबारक तआला ने हमें बतौर नेमत के दिया है और जिस मुल्क की बुनियादों में हमने और हमारे अकाबरीन ने बेशुमार कुर्बानियां दी है, उस मुल्क में ऐसे कवानीन को रखा गया है ताकि हर इंसान, हर आदमी, हर बाशिंदा अपने अपने मजहब पर आज़ादी से अमल कर सके। लेकिन चूंकि हमें नीयतों पर खतरा है, इसलिए इस बात का जरूर अंदेशा है कि यूसीसी को लाया जाएगा और बाकी तमाम लोगों को एक तरफ रखते हुए, एक कम्युनिटी को टारगेट करते हुए यूसीसी बनाया जाएगा, ऐसा अंदाजा है। तो बहरहाल जो होगा उसे देखा जाएगा, लेकिन हम अल्लाह तबारक तआला से दुआ तो कर सकते हैं कि अल्लाह हमारे मुल्क में अमन अमान को बाकी रख दे और ये के ऐसे कवानीन हमारे ऊपर नाफिज न फरमा कि जिसकी वजह से शरीयत में मुदाखलत हो या शरीयत पर अमल करना दुश्वार हो जाए, हमें दुआ करने की जरूरत है। तो बहरहाल आज जो है हम इस पर बात करेंगे कि अगर यूसीसी आता है या ये के जो बातें कही जा रही है कि ये जो कमियां है मुस्लिम लॉ में या ये कि मुसलमानों की शरीयत में, इस वजह से यूसीसी लाने की जरूरत है, तो वो क्या कमियां हैं और वो क्या बातें हैं कि जिसको उछाला जाता है, सबसे पहले हमें आपको समझने की जरूरत है। मसला ये कि हमारे दीन को हम खुद नहीं समझे हुए हैं तो इस वजह से कभी कभी हम मुतासिर हो जाते हैं, हाँ वाकई ये शरीयत में ये कानून ऐसा कैसा है और ये हुक्म ऐसा कैसा है। बाज मरतबा जहनों में ख्यालात और इश्कालात पैदा होते हैं और कहीं ना कहीं ये शैतान की तरफ से होते हैं, इसलिए कि शैतान का काम होता है, हदीस पाक में आता है कि वो इंसानों के दिल में सवालात पैदा करता है और सवालात पैदा करते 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 वो अल्लाह तक पहुँचाता है कि फिर अल्लाह को किसने पैदा किया, इस तरह का सवाल तो आता है हदीस पाक में। आदमी इस्तिग़फ़ार करे और ये समझे कि शैतान की तरफ से है। तो लिहाजा दीन से मुताल्लिक जब शुबहात दिल में पैदा होने लगते हैं तो कहीं ना कहीं आदमी मुतासिर हो जाता है। इसलिए मैंने अर्ज किया कि हमें इस बात का यकीन भी होना चाहिए और उस पर बसीरत भी होनी चाहिए कि हमारा दीन कामिल है, हमारा दीन अदल इंसाफ पर मबनी है और हमारा दीन मुकम्मल लाहे अमल और पूरी जिंदगी गुजारने का तरीका, लाइफस्टाइल हमें सिखाता है। तो लिहाजा कोई कमी हमारे दीन में नहीं है, अलबत्ता हमारे समझ में या हमारे समाज में कमी हो सकती है। हमारे समझ में हो सकती है कमी, हमने दीन को समझा नहीं या दीन पर हमने सही अमल नहीं किया, इसलिए हमारे समाज की कमियों को लोग दीन की कमियां समझते हैं, तो कहीं ना कहीं उसके हम ही जिम्मेदार हैं। तो बहरहाल ये चंद चीजें हैं कि जिनको हम आज इंशाल्लाह इस पर बात करेंगे। सबसे पहली चीज ये है कि क्या यूसीसी का लाना, यूनिफॉर्म सिविल कोड का लाना, ये कितना जरूरी है हमारे मुल्क में। तो देखिए हम तो ये कहेंगे कि ये जो यूसीसी का जो प्रोविजन रखा गया है डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में, जिसके बारे में बात आई थी, ये डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स सारे के सारे लिए गए हैं यूरोपियन कानून से या आयरिश कानून से, इसको लिया गया है उस वक्त के एतबार से। और जो है हम ये समझते हैं कि यूरोप का समाज एक अलग समाज है और हिंदुस्तानी समाज एक अलग समाज है, तो यूसीसी की यूरोप में और अमेरिका में हो सकता है जरूरत हो और वहां पर नाफिज किया जाए, हमें इससे कोई मतलब नहीं है। लेकिन हमारा मुल्क जो है ये मुख्तलिफ मजाहिब को अपने अंदर लिए हुए, मुख्तलिफ तहजीबों को लिए हुए और ये एक खूबसूरत मुख्तलिफ फूलों का गुलदस्ता है, तो लिहाजा इसमें एक कानून नाफिज करना ये फितरत के खिलाफ है। और पिछली मरतबा ये भी बात आई थी कि इस्लाम के भी जो अहकामात हैं वो एक ही कानून सब पर नहीं होता है। हाँ हलाल हराम तो एक ही होगा, फर्ज फराइज सब एक ही होंगे, लेकिन उसके बाद नीचे बहुत सारे इख्तलाफात है, मुख्तलिफ स्कूल्स ऑफ थॉट्स है, हनफी, मालिकी, शाफई, हम्बली और इसी तरह सलफी और जाफरी और जैदी और कई ऐसे हमारे फिक्र हैं कि जिसमें मुख्तलिफ मसाइल हैं। और फिर हम कानून फितरत को देखें,
हर आदमी की अल्लाह तबारक तआला ने शक्ल और सूरत अलग बनाई है, सोचने समझने का ढंग अलग बनाया है, हर एक की आवाज और बोलने का अंदाज भी अलग है। तो लिहाजा जब इतनी सारी जो है मुख्तलिफ चीजें हैं, अब वहां पर एक कानून नाफिज करना हम अपने मुल्क के एतबार से इसको दुरुस्त नहीं समझते हैं। अलबत्ता अगर हम मान लें कि अगर UCC नाफिज किया जाता है तो क्या इससे शरीयत बदल जाएगी? हकीकत यह है कि इससे शरीयत नहीं बदलेगी। क्यों नहीं बदलेगी? इसलिए कि हमारे ही मुल्क में आर्टिकल 25 में इस बात का जो प्रोविजन मौजूद है कि हर आदमी अपने मजहब अपनी तहजीब पर आजादी से अमल कर सकता है। तो लिहाजा बहुत सारी चीजों के कवानीन बनते हैं लेकिन जो है उस पर समाज के एतबार से अमल होता है। तो लिहाजा अगर कोई मुसलमान ये चाहे कि मुझे अपनी शरीयत ही पर अमल करना है तो उसे कोई रोकने वाला नहीं है। मसला उस वक्त आता है जबकि दो मुसलमान आपस में इख्तिलाफ हो जाए और वो अपने मसले को आपस में हल न करते हुए जब कोर्ट कचहरी जाते हैं तो वहां पर हुकूमत को या कानून को मुदाखलत करने की जरूरत पड़ती है। तो क्यों ना हो, हम इस बात का तहिया करें, इरादा करें कि हम अपनी शरीयत पर 100% अमल भी करेंगे और अगर कहीं इख्तिलाफ हुआ तो उसको शरीयत की रोशनी में हल करने की कोशिश करेंगे तो कोई जो है हमारी शरीयत में बदलाव नहीं होगा। इसी से एक और बात भी कि ये बात कही जाती है कि हिंदुस्तानी मुसलमानों को UCC से इतनी एलर्जी क्यों है, तो उसका जवाब भी यही है कि देखिए यूरोप और अमेरिका के मुल्कों को बनाने वाले वहां पर सिर्फ मुसलमान, या मेरे इल्म में नहीं है कि वहां पर मुसलमान कितनी फीसद में उन मुल्कों के बनाने में शामिल थे या उन मुल्कों के कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में शामिल थे। लेकिन अगर आप हिंदुस्तान को उठाकर देखें तो इसकी आजादी की लड़ाई से लेकर इसकी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली तक इसके अंदर भी मुसलमान शामिल रहे हैं और इन्होंने अपनी सिर्फ बातों से नहीं बल्कि खून पसीनों से और माल से और जान से इस मुल्क की तामीर की है, इस मुल्क की बुनियादों को मजबूत किया है। तो इस वजह से हम इस बात के हकदार हैं कि यहाँ पर क्या कानून बनेगा क्या नहीं बनेगा, ये मुसलमान इसमें शरीक होंगे और यही जमहूरियत भी है, यही डेमोक्रेसी भी है। तो इस वजह से हिंदुस्तानी मुसलमानों को अमेरिका और यूरोप के मुसलमानों से कंपेयर करने की जरूरत नहीं है, इसलिए कि इन दोनों में बहुत बड़ा फर्क मौजूद है। फिर इसके बाद एक सवाल ये किया जाता है कि आप मुस्लिम पर्सनल लॉ जो है इसके ऊपर आप जिद करते हैं कि हमारा पर्सनल लॉ हमको अलग चाहिए और UCC की जरूरत नहीं है, जबकि मुसलमानों के पास उनका अपना क्रिमिनल लॉ भी है कि जब कोई मुसलमान अगर जुर्म करता है और इस्लामी हुकूमत होती है तो वहां पर सजाओं का भी निजाम है, कहीं सर कलम कर दिया जाता है, कहीं हाथ काट दिया जाता है, कहीं पर जो है पत्थर मारने की सजा है। तो फिर हिंदुस्तानी मुसलमान सिर्फ पर्सनल लॉ जिसमें सिर्फ 12 मसाइल आते हैं, निकाह तलाक वरासत वगैरह 12 मसाइल सिर्फ पर्सनल लॉ में आते हैं, तो इन 12 मसाइल पर तो जिद करते हैं लेकिन जो क्रिमिनल लॉ है उसको क्यों नहीं मांग करते, उसके नाफिज करने की क्यों नहीं मांग करते, ये एक सवाल उठाया जाता है। मुसलमान लोग विरोध कर रहे हैं कि नहीं ये हमारे इस्लाम के खिलाफ है, ये है वो है, मौलाना लोग इस्लाम खत्म हो जाएगा। अरे इस्लाम खत्म हो जाएगा, अच्छा इस्लाम खत्म हो जाएगा, इस्लाम में नियम है, इस्लाम का कानून, अगर अनुच्छेद 25 कहता है धार्मिक कानून, इस्लाम का कानून है कि चोरी करे तो हाथ काट दो, है ना, कोई मुसलमान चोरी करे ना तो उसका हाथ काटिए, कहिए काहे काहे काटिए, तो अनुच्छेद 25 तुम्हारी धार्मिक स्वतंत्रता, इस्लाम कहता हाथ काट दो, तो कहेगा ना ना हाँ हमारा हाथ काटेंगे, इस्लाम भाड़ में गया, पर हमको भारतीय दंड संहिता इंडियन पिनल कोड की तरह चोरी की सजा दीजिए, 2 साल जेल में रखिए, हाथ काहे काटिएगा, वहां उनको इस्लाम नहीं दिखेगा। वहां भी कहिए ना कि चोर फांसी की सजा इस्लाम में नहीं है, सर काट देना है, महिला कोई गुनाह करे तो पत्थर से मारना है उसको, वहां पे सोचिए चौराहा पे खड़ा करके पत्थर से कूच कूच के मार देता है सब। तो उसका जवाब ये है कि पहला इल्जामी जवाब तो ये है कि क्रिमिनल लॉ जो होता है जिसको हुदूद कहा जाता है, सजाएं कहा जाता है, तो क्रिमिनल लॉ को नाफिज करने की जिम्मेदारी हुकूमत की होती है, पर्सनल आदमियों की जिम्मेदारी नहीं होती। इसी वजह से आज के कानून में भी अगर खुदा ना खास्ता किसी ने किसी को कत्ल कर दिया तो जिसने कत्ल किया है उसके मुकाबले में जिसको कत्ल किया है उसका केस नहीं बनता है,
بلکہ قتل کرنے والا اور سٹیٹ کا کیس بنتا ہے کہ حکومت اس کے مقابل میں آتی ہے اور حکومت جو ہے اس سے قانونی اعتبار سے لڑائی لڑتی ہے. تو لہٰذا سزاؤں کا جہاں تک تعلق ہے وہ اس کو نافذ کرنا حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے, اور چونکہ ہندوستان میں اسلامی حکومت نہیں ہے, جمہوریت ہے, خلافت نہیں ہے, تو اس وجہ سے سزاؤں میں اسلامی قانون کے نافذ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ایک بات تو یہ. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ, ظاہر ہے کہ اگر اس بات کا اختیار دیا جائے کہ مسلمان اپنے طور پر یا اپنے سماج میں سزاؤں کو بھی قائم کر سکے, تو اس کے لیے مسلمان ججوں کو اپوائنٹ کرنے کی ضرورت ہوگی جو قرآن اور حدیث کو سمجھتے ہوں. اسی طرح کرمینل لا کو قابو میں لانے کے لیے پولیس سسٹم کی ضرورت ہوتی ہے, اس کی ضرورت پڑے گی. تو لہٰذا یہ ایک لمبا نظام ہو پائے گا. اس وجہ سے ہم پرسنل لا کی ڈیمانڈ کرتے ہیں, کرمینل لا کی ڈیمانڈ نہیں کرتے. ایک وجہ تو یہ کہ اسلامی حکومت نہیں, اور دوسری وجہ یہ کہ نظام اور سسٹم نہیں ہے. اس لیے کہ کرمینل لا کو قابو میں کرنے کے لیے جو ہے عدلیہ کا نظام بھی ضروری ہے اور پولیس کا نظام بھی ضروری ہے, اور یہ دونوں چیزیں ظاہر ہے کہ جمہوریت سے الگ اس وقت نہیں کی جا سکتی. اس وجہ سے ہم کرمینل لا کا ڈیمانڈ یہاں پر نہیں کرتے ہیں. تیسری ایک بات کہی جا سکتی ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مسلمان کرمینل لا بھی نافذ کریں, تو انشاءاللہ مسلمان اپنی ذات سے اللہ کے ان حکموں کو پورا کرنے کے لیے بھی تیار ہو سکتے ہیں, لیکن اس وقت اس کی ضرورت نہیں ہے. اس وجہ سے ہم کرمینل لا کا ڈیمانڈ, ورنہ یہ کہا جاتا ہے کہ آپ سزاؤں سے بچنے کے لیے تو جو ہے سی آر پی سی میں ہندوستانی لا کو قبول کرتے ہیں, اور مسلم پرسنل لا میں آزادی حاصل کرنے کے لیے آپ لوگ اس کا ڈیمانڈ کرتے ہیں, تو اس لیے یہ اس بات کا جواب ہو سکتا ہے. ایک اور بات اس سلسلے میں یہ بھی ہے کہ اسلام میں جو سزائیں ہیں اور سخت سزائیں ہیں, یہ سخت سزائیں کیوں ہیں؟ اصل میں یہ سخت سزائیں معاشرے کو پاک صاف کرنے کے لیے ہے. دیکھیں اسلام یہ واحد مذہب ہے جو یہ اعلان کرتا ہے قرآن میں ڈنکے کی چوٹ پر کہ جس شخص نے کسی ایک آدمی کا قتل کیا ہے اس نے ایسا کیا جیسے ساری انسانیت کو قتل کیا, اور کسی نے اگر ایک آدمی کی جان بچائی ہے تو ایسا ہے جیسے کہ ساری انسانیت کی جان بچائی ہے. تو ہمارے یہاں پر انسانوں کے جان کی یہ قیمت ہے. اب اگر کوئی شخص کسی کو قتل کرتا ہے تو یقیناً اس کو ایسی سزا دینی چاہیے کہ آئندہ کبھی بھی کوئی شخص قتل کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہ سکے اور ہمت بھی نہ کر سکے. اس وجہ سے آپ دیکھیں کہ جن ملکوں میں اسلامی قوانین نافذ ہیں, یعنی کرمینل لا نافذ ہے, وہاں پر آپ دیکھیں جرائم کا شرح فیصد بالکل کم ہے بالمقابل ان ممالک کے کہ جہاں پر اسلامی قوانین نہیں ہیں. اور پھر اسلامی قوانین کی جو سختیاں ہیں اس کے پیچھے بھی ایک بہت بڑی حکمت ہے. مثال کے طور پر چوری کرنے پر ہاتھ کاٹنے کا حکم ہے, لیکن آپ جانتے ہیں کہ یہ کب ہے؟ یہ اس وقت ہے جبکہ حکومت پوری طرح سے لوگوں کو روزگار فراہم کرتی ہو, پھر اس کے باوجود کوئی شخص جا کر چوری کرتا ہے تب جا کر یہ سخت سزا ہے. اسی وجہ سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ان کے دور میں ایک مرتبہ یہ مسئلہ پیش آیا کہ جو ہے کسی علاقے میں سوکھا پڑ گیا, یعنی جو ہے بارش نہیں ہو رہی تھی, اناج اور تمام چیزیں مہنگی ہو گئی. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حکم دیا کہ جب تک کہ یہ زمانہ ٹل نہیں جاتا ہے تب تک چوری کی سزا نافذ نہیں کی جائے گی, اس لیے کہ ممکن ہے کہ اگر کسی نے کسی کا اناج یا کوئی چیز چوری کی, ممکن ہے کہ وہ بھوکا ہوگا, ممکن ہے کہ وہ ضرورت مند ہوگا, تو اس وجہ سے یہ چوری کی سزا نافذ نہ کی جائے. تو لہٰذا اس کے پیچھے حکمتیں ہوتی. پھر ایک بہت بڑا مسئلہ اٹھایا جاتا ہے اور وہ یہ ہے کہ اسلام میں جینڈر ایکوالٹی نہیں ہے, مرد اور عورتیں دونوں برابر نہیں ہیں, تو اس وجہ سے یو سی سی لانے کی ضرورت ہے تاکہ مرد اور عورتیں دونوں برابر ہو جائیں. تو اس کا جواب یہ ہے کہ دیکھیے کہ یہ بھی مغرب کا ایک دھوکہ ہے کہ عورت اور مرد دونوں برابر ہیں. اسلام میں جینڈر ایکوالٹی نہیں ہے لیکن جینڈر جسٹس ہے. فرق کیا ہے دونوں میں, اس کو ایک مثال سے سمجھ سکتے ہیں کہ آپ مان لیجئے کہ تین بچے ہیں, ایک 6 سال کا ہے, ایک 10 سال کا ہے اور ایک 15 سال کا ہے. تینوں جو ہے اناج کھاتے ہیں, روٹی چاول کھاتے ہیں. انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ جتنا 15 سال کے بچے کو اناج دیا جائے اتنا ہی 10 سال والے کو بھی دیا جائے, اتنا ہی 5 اور 6 سال والے کو بھی دیا جائے.
ये जो है मुसावात का तकाजा है, ये मुसावात है, ये बराबरी है, ये जेंडर इक्वालिटी है। तो जाहिर है कि कोई भी अकलमंद आदमी इसको अच्छा नहीं समझेगा, बल्कि इंसाफ का तकाजा यह है कि जितने खुराक की 15 साल वाले को जरूरत है उतनी खुराक और वैसी खुराक उसको दी जाए, 10 साल वाले को उसके मुताबिक दी जाए, 5 साल वाले को उसके मुताबिक दी जाए, ये हो गया इंसाफ। तो लिहाजा मुसावात यानी ये कहना कि जेंडर इक्वालिटी कहने में तो बहुत अच्छा दिखता है लेकिन अमल करने जाए तो ये बहुत दुश्वार है। तो इस्लाम का नजरिया ये है कि मर्द और औरतें वैसे दोनों बराबर हैं, अलबत्ता जिम्मेदारियों में दोनों को अलग अलग जिम्मेदारियां दी गई हैं। तो लिहाजा औरत के मुनासिब जो जिम्मेदारियां हैं वो उसको दी गई और मर्द के मुनासिब जो जिम्मेदारियां हैं वो उसको दी गई। अच्छा, ये जो मगरिब की तरफ से ऐलान है कि जो है मर्द और औरतें दोनों बराबर हो, तो आप खुद इनकी तारीख उठाकर देखें, कम से कम 200 साल से तो ज्यादा हो गए हैं अमेरिका को वजूद में आए हुए। आप वहां देखें कि वहां पर प्रेसिडेंट जो सबसे ऊंचा ओहदा समझा जाता है वहां पर मर्द ज्यादा है या औरतें ज्यादा है। जाहिर है कि मर्द ज्यादा आपको मिलेंगे, हालांकि ये मसावात का तकाजा ये था कि एक मर्तबा मर्द आ जाए दूसरी मर्तबा औरत आ जाए, लेकिन वहां पर भी ऐसा। ये सिर्फ हुकूमत में नहीं बल्कि तमाम चीजों में, आप जितनी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियां हैं उनके सीईओ को उठाकर देख लीजिए, क्या सारे मर्द और औरतें बराबर होते हैं वहां पर? नहीं होते हैं। तो जब कुदरत ने दोनों को बराबर नहीं बनाया है जिस्मानी एतबार से और इसी तरह अंदरूनी एतबार से, सोच और फिक्र के एतबार से, तो फिर आप कानून में सबको बराबर नहीं कर सकते हैं, बल्कि हर एक के साथ इंसाफ जरूर होना चाहिए, कहीं पर औरत की हक तलफी नहीं की जाएगी। असल बात यह है, अगर आप तारीख को उठाकर देखें तो ये सारा मगरिब और यूरोप का सारा कानून या सारा माशरा या हमारा हिंदुस्तानी माशरा, आप इनको उठाकर देखें तो आज से कई साल पहले तक का ये था कि इनके यहाँ पर औरत का कोई मकाम ही नहीं था, बल्कि औरत की हक तलफी की जाती थी। ये तो इस्लाम का एजाज है कि उसने औरत को उसका हक दिया है, इंसाफ की बात की है। कुरान में सूरतुन निसा के नाम से औरतों के हकूक के लिए पूरी सूरत अल्लाह तबारक ताला ने नाजिल फरमाई। इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में आप उठाकर देखेंगे तो औरतों के हकूक की बातें की गई है। हज्जतुल वदा के खुतबे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों के हकूक की और जो है उनके साथ अच्छाई के करने की बातें हुजूर ने हज्जतुल वदा के मौके पर की है। तो असल बात यह है कि जिनकी तारीखें तारीख रही है, जहाँ पर औरत की हक तल्फियां की जाती रही है, देखिये 3 दर्जे है, एक है हक तल्फी का दर्जा, एक है मसावात का दर्जा और एक है इंसाफ का दर्जा। तो ये लोग जो अभी जो है तालीम की बरकत से ये हक तल्फी से उठकर मसावात तक आए हैं, अभी इंसाफ तक नहीं पहुंच पाए हैं, और अल्लाह ने हमें वो दीन दिया है कि जिसने इंसाफ हमको सिखाया है। तो इस वजह से ये एक गलत फहमी को दूर करना चाहिए। इसी के जिम्न में ये बात आती है कि भाई इस्लाम में मर्द को तलाक देने का इख्तियार है, औरत को तलाक देने का इख्तियार क्यों नहीं? तो उसका जवाब ये है कि सबसे पहली बात गलत फहमी है कि औरत को तलाक देने का इख्तियार नहीं है कहना, ये गलत फहमी है। अगर मर्द को तलाक देने का इख्तियार है, ये एक इख्तियार है, औरत को 2 इख्तियार दिए हैं, एक खुला का इख्तियार दिया है, एक तफवीज तलाक का इख्तियार दिया है और एक तीसरा फस्त निकाह का इख्तियार दिया है। ये तीनों इख्तियारात औरत के लिए है, इसमें मर्द को कोई इख्तियार नहीं, और मर्द को सिर्फ एक तलाक देने का इख्तियार दिया है। ये हम इस बात को मानते हैं कि ये अफसोस की बात है कि हमारे मुसलमान मर्दों के पास तलाक का सही इस्तेमाल का तरीका क्या है ये हमको नहीं पता है। हम गुस्से में आकर और जो है जज्बात में आकर या नशे में डूबकर हम तलाक के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं जो खुद शरीयत के खिलाफ वर्जी है। तो इसलिए मैंने कहा कि कहीं पर इस्लाम के कानून को या तो समझ में कमी है या समाज में कमी है। तो तलाक के देने का जो तरीका हमारे यहाँ राइज है, यकीनन ये समाज की गलती है। इस्लाम ने इख्तियार तो दिया है लेकिन उसका तरीका भी बताया है, और 3 इख्तियार दिए। खुला में यह हो सकता है कि औरत अपने शोहर से तलाक का मुतालबा कर सकती है, और अहादीस में तो यहां तक के मिलता है सहाबा के जमाने की बात कि बिला वजह भी मुतालबा कर सकती है। बिला वजह का मतलब बजाहिर कोई बहुत बड़ी वजह ना हो,
एक सहाबिया औरत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आई, ये बुखारी का वाकया है, और फरमाया कि अल्लाह के रसूल मैं अपने शोहर के साथ नहीं रहना चाहती। कुछ उनके अंदरूनी मसाइल थे जिनको वह बज़ाहिर हुजूर के सामने भी नहीं बोलना चाहती थी। तो हुजूर ने उनके शोहर को बुलाया और औरत से पूछा, क्या निकाह के मौके पर तुम्हारे शोहर ने तुमको एक बाग दिया था, तुम वो बाग वापस कर सकती हो? उसने कहा मैं वापस करने तैयार हूँ। शोहर को बुलाया, कहा कि बाग वापस ले लो और इनको तलाक दे दो। मतलब ये वजह भी नहीं पूछी कि तुम्हें मारता है या तुम पर जुल्म करता है, तुम्हें खाने नहीं देता, क्या करता है। तो इतना इख्तियार शरीयत ने औरत को दिया है। तो ये कहना कि सिर्फ तलाक का इख्तियार है, औरत को तलाक का इख्तियार नहीं, ये गलत बात है। अच्छा, हम इस पर भी आते हैं, अगर जो है औरत को तलाक का इख्तियार दिया जाए तो क्या होगा। तो आप उठाकर यूरोप का और अमेरिका का मुआशरा देख लें कि वहां पर बाज ममालिक में 69% यानी तकरीबन 70% तक जो है शादियां टूट जाती है इसी वजह से कि दोनों को तलाक का इख्तियार है। कभी ये भी जज्बात में आ जाती है, कभी ये भी जज्बात में आ जाता है, तो 70% शादियां तबाह व बर्बाद होती है। तो इस्लाम ये चाहता है, हम तीन तलाक के नहीं, हम तो ये चाहते हैं एक तलाक भी ना हो, हम तो ये चाहते हैं कि एक तलाक भी ना हो अगर इस्लाम पर सही तौर से अमल किया जाएगा। और जो इस्लाम के माशरती उसूल है, इज़्दिवाजी जिंदगी गुजारने का जो तरीका है, उसके मुताबिक अगर मियां बीवी जिंदगी गुजारेंगे तो इंशाल्लाह एक तलाक की भी नौबत नहीं आएगी। तो जरूरत इस बात की है कि इस्लाम को समझा जाए और जरूरत इस बात की है कि समाज को पाक साफ करने की कोशिशें की जाए। जो है लड़का और लड़की दोनों को वरासत में बराबर का हिस्सा क्यों नहीं मिलता है और लड़की को सिंगल हिस्सा मिलता है, तो लिहाजा ये भी इंसाफ के खिलाफ है। पहले बताया कि मुसावात तो बज़ाहिर नहीं दिख रही, कि बराबरी नहीं दिख रही, लेकिन यही इंसाफ है। क्यों इंसाफ है कि इस्लाम ने, शरीयत ने कमाने की जिम्मेदारी मर्द पर रखी है और जो है औरत पर कमाने की कोई जिम्मेदारी नहीं। जब तक वो बाप के पास है, बाप की जिम्मेदारी उस पर खर्च करना, तो इसके ऊपर खर्च की कोई जिम्मेदारी नहीं। जब शादी हो जाए, निकाह के बाद शोहर की जिम्मेदारी और आगे चलकर फिर जो है बच्चों की जिम्मेदारी कि अपने माँ को संभाले। तो लिहाजा हर जगह पर औरत या तो बेटी होगी या बीवी होगी या माँ होगी, तीनों कंडीशन में उसके ऊपर खर्च की जिम्मेदारी नहीं। अच्छा, खर्च की जिम्मेदारी नहीं है लेकिन तीनों कंडीशन में इसको वरासत में हिस्सा मिलेगा। अगर ये बाप का इंतकाल हो जाए तो बेटी होने की हैसियत से इसको वरासत मिलेगी, अगर शौहर का इंतकाल हो जाए तो बीवी होने की हैसियत से इसको वरासत मिलेगी। इसी तरह अगर बेटे का इंतकाल हो जाए, बच्चों में से किसी का इंतकाल हो जाए, तो माँ को उसमें से हिस्सा मिलेगा। तो लिहाजा एक तो खर्च की कोई जिम्मेदारी नहीं, इसके बावजूद वरासत में से हिस्सा मिल रहा है, तो ये ऐन इंसाफ है, ये इंसाफ है। तो लिहाजा शरीयत के अहकामात इंसाफ पर मबनी है, मसावात पर नहीं। इसलिए कि मैंने बताया कि मसावात कहने में अच्छा दिखता है, जेंडर इक्वालिटी कहने में अच्छा स्लोगन लगता है, अच्छा नारा लगता है, लेकिन अमल करने जाए तो ये अच्छा नहीं हो सकता। तो इस वजह से जो है शरीयत के सारे अहकामात ये अदल इंसाफ पर मबनी है, हमें इस पर यकीन भी करना है, हमें इस पर बसीरत भी हासिल करना है और हमें इस पर अमल भी करना है। इसलिए कि हम अगर शरीयत पर अमल करने वाले बनेंगे तो कोई कानून हमें इस शरीयत से हटा नहीं सकता है। तो इस वजह से हम अल्लाह तबारक तआला से दुआ करें कि अल्लाह तबारक तआला हमें शरीयत की सही समझ अता फरमाए, उस पर अमल करना आसान फरमाए, और हम जब तक इस मुल्क में रहते हैं या कयामत तक हमारी नस्लें जब तक इस मुल्क में रहेगी, अल्लाह तबारक तआला ऐसा माहौल रखे कि हम आज़ादी के साथ अपने दीन और मजहब पर अमल कर सकें। अल्लाह तबारक तआला हमें कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए।